आपने कभी सोचा कि प्लेन्स व्हाइट कलर के ही क्यों होते हैं, रेड येलो ग्रीन कलर के क्यों नहीं होते? चलिए इसके पीछे के रीजन समझते हैं। व्हाइट कलर जो है वो सबसे कम हीट एब्जॉर्ब करता है, जिसकी वजह से प्लेन के अंदर गर्मी कम होती है। सेम रीजन की वजह से मिड ईस्टर्न के लोग व्हाइट कलर के कपड़े पहनते हैं। सेकेंड इज, व्हाइट कलर पे कोई भी डिफेक्ट होगा तो वो सबसे ज्यादा आसानी से डिटेक्ट हो पाएगा और उसको सॉल्व किया जा सकता है। थर्ड सबसे इंटरेस्टिंग रीजन है, एक प्लेन को पेंट करने में नियरली 2 करोड़ रुपए लगते हैं और व्हाइट कलर जो है वो सबसे कम फेड होता है, जिसकी वजह से एक प्लेन जो है वो ज्यादा टाइम तक कलर्ड रहता है और इसीलिए ये सबसे ज्यादा कॉस्ट एफिशिएंट कलर है।